यह चाइनीज लोगों का सबसे प्रॉफिटेबल बिजनेस। इसमें सबसे पहले लकड़ियों के बंडल्स को पेड़ पर बांध देते हैं, जिसके बाद जैसे सिकीड़ा इनमें अपने अंडे देकर जाता है तो इनके लार्वा को ये कलेक्ट कर लेते हैं। फिर मिट्टी को ढीला करके मिट्टी में इन्हें डाल देते हैं। फिर इन फार्मर्स का काम खत्म हो जाता है। अब ये लार्वा 2 से 5 सालों तक अपने आप पेड़ों की जड़ों को चूस के बड़े होते जाएंगे। फिर एक रात अचानक से बाहर निकलते हैं। इससे पहले फार्मर्स पेड़ों पर टेप लगा देते हैं, जिससे ये ऊपर नहीं चढ़ पाते और कलेक्ट करने में आसानी रहती है। सालों की मेहनत के बाद इन चाइनीज फार्मर्स के पास ढेरों सिकीड़ा होने के बाद ये इन्हें बेच देते हैं। फिर इन्हें हाई प्रोटीन स्नैक्स के जैसे फ्राई करके खाया जाता है।